हेलो भाई लोग, कैसे हो सब लोग। तो ये हमने रोल का चक्कर बना दिया है। ये छोटे छोटे रोल का ये कम से कम 2 से 2000 ये रोल का इसके अंदर क्रैकर्स है छोटे छोटे। तो इसको ग्लू गन से इस तरीके के चिपका दिया ताकि हमारा रोल से वो अच्छी तरह से रह सके।
ए